بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عزيز ساتيو اور ديني بھائيو دیکھتے دیکھتے رمضان المبارک کا مہینہ ہمارے اور آپ کے اوپر سایہ فگن ہوا رمضان المبارک کا مہینہ پہنچا اور دیکھتے ہی دیکھتے رخصت ہونا چاہتا ہے اگر ہم اور آپ تھوڑا سا پیچھے مڑ کر کے دیکھیں تو ہر شخص تعجب کرے گا کہ اتنا جلدی رمضان کے 19 دن 20 دن 18 دن گزر گئے آدمی جب رمضان شروع کیا تھا تو اس کا احساس ان دنوں سے متعلق کچھ اور رہا ہوگا ارے بڑی گرمی ہے موسم کام بڑا سخت ہے اس سال روزہ بڑا بھاری پڑے گا پتہ نہیں ہم کس طریقے سے روزہ رکھ پائیں گے کہ نہیں رکھ پائیں گے اور میں آپ سے بتاؤں کہ متعدد قسم کے سوالات میرے پاس آتے رہے کہ ہاں بھائی فلا آدمی کا کفیل جو ہے بڑا ظالم ہے سارا بوجھ اترتا ہے اپنے اعمال پر انسان نہیں نظر کرتا سارا بوجھ اترتا ہے کس پر غیروں ہی کے اوپر بڑا ظالم ہے کام بڑا سخت لیتا ہے کچھ بھی فرصت نہیں دیتا میں بری نہیں کرتا ایسے لوگ موجود ہیں انہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے انہیں ان کا کام ہونا چاہیے اور تم کس حال میں روزہ رکھتے ہو انہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے لیکن اس میں عمومی طور پر ہم بہت سے لوگ ہمارے بڑے مبالغہ سے بھی کام لیتے ہیں بہت سے کام اس کو نرم کر کے گرم کر کے سستا کر کے مہنگا کر کے اپنا تھوڑا سا نقصان کر کے اس کو نبھا سکتے ہیں لیکن اس طرح توجہ نہیں دیتے یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو حق ہے یا یہ کہیے کہ ہماری جو تنخواہ ہے یا یہ کہیے کہ ہماری جو اس میں کوئی کمی نہ ہونے پائے اللہ کے بارے میں کمی ہو جائے کوئی پرواہ نہیں ہے اللہ کے دین کے بارے میں کمی ہو جائے اس میں کوئی پرواہ نہیں ہے لیکن ہماری جو تنخواہ اس کے اندر کوئی کمی نہ ہونے پائے جس میں ہمارا ہی بہت بڑا دخل ہے تو بہت سے لوگ یہ سوال کرتے رہے کہ اگر ہم روزہ نہ رکھ سکیں یا فلاں ہمارا ایک ساتھی ہے کوئی اپنا بہانہ کر کے کوئی اپنے ساتھی کا بہانہ کر کے یہ سوال کرتا رہا کہ آیا اس کے لیے روزہ چھوڑ دینے کی اجازت ہے کہ نہیں اجازت ہے متعدد سوالات ہوتے رہے آن ایگزام میں بھی میں گیا اور ویسے بھی ٹیلی فون پر تو کہنے کا مطلب ہے کہ رمضان شروع ہونے سے پہلے یہ بڑا احساس ہمارے اور آپ کے دلوں میں رہا ہوگا لیکن جب سے جیسے ہم روزہ رکھتے گئے اسے برداشت کرتے رہے ایک عزم کر لیا ایک پختہ ارادہ کر لیا اور روزہ رکھنا شروع کر دیا تو معاملہ کیا ہے آسان ہے تو کوئی بھی چیز کوئی بھی سخت کام ہو یا مشکل کام ہے یا مصیبت ہے وہ آنے سے پہلے بڑی بھاری لگتی ہے بلکہ میں ایک مثال دیتا ہوں ہم لوگ دیہاتی آدمی ہیں بالکل اللہ دیہاتی جسے کہتے ہیں کھیتوں میں کام کرنے والے اور کھیتوں کی سینچائی کرنے والے تو سردی کے موسم میں کبھی جب کھیتوں کی سینچائی کیا کرتے تھے تو ظاہر بات عام طور پر گیہوں اور جو یہ فصل کس موسم میں ہوتی ہے سردی کے موسم میں اس کی سینچائی کرنی ہے کہ نہیں کرنی ہے اب پانی نکال رہے ہیں دوپہر کا وقت ہوا 9 بجے 10 بجے لیکن ہے تو سردی ہے کہ نہیں سردی ہے نہ تو وہاں پر گیزر لگا ہوا ہے نہ سکھان لگا ہوا ہے نہانے کے لیے ہے کہ نہیں اب نہانا کس سے اسی پانی سے ہے تو جب تک اپنے بدن کے اوپر پانی نہ ڈالو بڑا ڈر لگتا رہے بڑا ڈر لگتا رہے گا کتنی ٹھنڈی لگے بلکہ پانی اٹھاؤ ڈالنے کے لیے جسم کیا ہے کانپنا شروع کر دے لیکن جیسے ہی پانی جسم کے اوپر پڑا ساری کی ساری سردی غائب ہو جاتی ہے کہ نہیں یہی حال ہے ہم لوگ رمضان شروع ہونے سے پہلے یہ احساس رہا ہوگا کہ کس طریقے سے ہم روزہ رکھ پائیں گے اور کیا کریں گے یہ ہے وہ ہے لیکن جیسے رمضان آتا گیا ہمارے اوپر سے گزرتا گیا آج کتنے لوگ بلکہ ہر آدمی یہی کہتا ہے کہ
कितनी जल्दी रमजान गुजर जा रहा है, कितनी तेजी के साथ रमजान गुजर जा रहा है। आज 19 दिन रोजे हो गए, आज 18 रोजे हो गए, आज 20 रोजे हो गए, आज 15 रोजे हो गए, इसका कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि नहीं। तो ये हमारे और आपके लिए साथियों का आज इबरत है कि इंसान की जिंदगी के बारे में कहा जाते हैं कि वो बर्फ की एक सिल्ली की तरीके से है, बर्फ कि वो आहिस्ता आहिस्ता पिघलती ही जाएगी और कम होती जाएगी। यही मिसाल साथियों हमारी और आपकी जिंदगी की है। हम हरकत करें या हरकत ना करें, हम मेहनत करें या मेहनत ना करें, हम कोशिश करें या कोशिश ना करें, हमारी उम्र के दिन क्या है, गुजरते जाएंगे, गुजरते जाएंगे। इसीलिए हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह कहा करते थे कि जब सूरज तुलू होता है, जब सूरज तुलू होता है तो वो इंसान को आवाज देता है कि ए इंसान होशियार रह, मैं आज तेरे ऊपर आया हूं, आज मैं गुजर जाऊंगा तो दोबारा कयामत तक मैं वापस आने वाला नहीं हूं, और जो कुछ तू मेरे अंदर करेगा यानी आज जो तू कुछ अमल करेगा वो सारा का सारा लेकर के मैं अल्लाह ताला के सामने हाजिर हूंगा, और तेरे बारे में तेरे लिए अगर नेक अमल है तो, और अगर बुरा अमल है तो तेरे खिलाफ गवाह बनूंगा। तो जो दिन हमारे और आपके ऊपर से गुजर जा रहा है साथियों, जो वक्त गुजर जा रहा है, जो रमजान गुजर जा रहा है, जो अशरा गुजर जा रहा है, वो अब दोबारा कयामत तक आने वाला नहीं है, कयामत तक आने वाला नहीं। इसलिए कि जब आएगा तो वो दूसरा अशरा आएगा, है कि नहीं है। मिसाल के तौर पर चार आदमी एक मंजिल के लिए रवाना होते हैं, चार आदमी एक मंजिल के लिए रवाना होते हैं, एक शख्स रोज आना, रोज आना मिसाल तो 50 किलोमीटर चलता है, और दूसरा रोजाना 25 किलोमीटर चलता है, 25 किलोमीटर चलता है, वो सोचे कि चलो आज नहीं तो मैं कल उन्हें पकड़ लूंगा, ये नहीं सोचता है कि कल वाला जो है 50 किलोमीटर और चल करके आगे निकल जाएगा, है कि नहीं। यही मिसाल ले सकते दुनिया के अमल की। आप ये ना कहें कि चलो भाई आज हमने ये नेक काम नहीं किया तो हम कल हम नेक काम कर लेंगे, नहीं, कल करने के लिए दूसरा अमल है, कल करने के लिए और अमल है, आज का दिन और है, कल का दिन और है, ये आज का जो दिन है वो कल आपके ऊपर आने वाला नहीं है। इसलिए कि उसकी मिसाल सोचिए कि जिस तरीके से ये कहता है कि आज हम 25 चले हैं लेकिन कल हम 75 चल करके उसे पा लेंगे, ये भूल जाता है कि हाँ हो सकता है कि वो भी 75 चल करके हमसे भी आगे बढ़ जाए, है कि नहीं। तो ये ना सोचें कि हम आज अगर हमसे आज कोताही हो गई है तो हम कल इस कल करके इस अमल को पूरा कर लेंगे, और पूरा होने वाला नहीं है। वो कमी रही गई आपकी जिंदगी में, वो हमारी जिंदगी में कोताही रही गई, वो पूरी होने वाली नहीं है, इल्ला की एक सूरत में। इल्ला साथियों सुन लीजिए, ये मौजू आज मैं छेड़ना नहीं चाहता लेकिन बात आ गई है तो आपके सामने रख दूं, एक सूरत में वो कमी पूरा हो सकती है, और ये अल्लाह तबारक व तआला की बड़ी मेहरबानी है, हमारी कोई बहादुरी नहीं है, हमारी अपनी कोई हिम्मत नहीं, किसकी, अल्लाह ताला की मेहरबानी है। वो क्या है कि अगर इंसान अपनी कोताहियों पर अल्लाह तबारक व ताला से सच्चे दिल से तौबा करे, अल्लाह तबारक व ताला को उसकी तौबा की सच्चाई का एहसास हो जाए तो ये कमी और कोताही पूरी हो सकती है। लेकिन वो कैसे, अब आप सवाल करेंगे कि आखिर इंसान नेक अमल तो करेगा ना, लेकिन जो गुजर चुका वो कमी कोताही कैसे पूरी होने वाली है, वो कैसे पूरी होगी। ये साथियों अल्लाह ताला की खास मेहरबानी है, दुनिया के किसी कानून और किसी निजाम के अंदर ये निजाम नहीं पाया जा रहा। वो क्या है कि अगर इंसान सच्चे दिल से अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है तो अल्लाह तबारक व ताला आपकी ये कोताहियां तो छोड़ दीजिए, आपके जो गुनाह हुए हैं अल्लाह ताला इन गुनाहों को आपकी नेकियों में बदल देता है। अल्लाह गुनाहियों को, इन गुनाहों को क्या करेगा, उन नेकियों में बदल देगा। इमाम इब्ने कसीर रहमहुल्लाह तफसीर इब्ने कसीर सूरह अल फुरकान, सूरह अल फुरकान के आखिर की जो आयात हैं, इल्ला मन ताब व आमन व अमिल सालिहन फौलाइक युबदिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, इस आयत की तफसीर बयान करते हुए लिखते हैं कि एक सहाबी अशतबुल ममदूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते हैं और कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
उस शख्स के बारे में आपका क्या ख्याल है जिसने दुनिया का कोई ऐसा गुनाह नहीं जिसने जो छोड़ दिया हो, ना कोई छोटा गुनाह छोड़ा है, ना कोई बड़ा गुनाह छोड़ा है, सारे गुनाह उसने किए हैं, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर वो ईमान ले आले यानी अपने शिर्क से तौबा कर ले और नेक अमल पर जम जाए तो अल्लाह तबारक व ताला उसके गुनाहों को नेकियों में बदल देगा। कहने लगे अय अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला मेरे छोटे और बड़े तमाम गुनाहों को नेकियों में बदल देगा? कहा हाँ अल्लाह ताला हमारे छोटे तेरे छोटे और बड़े तमाम गुनाहों को नेकियों में बदल देगा। तो साथियों एक सूरत में खसारा पूरा हो सकता है, अब ये देखता है कि इस खसारे को पूरा करने के लिए हमें से कौन तैयार है, हमें से कौन हिम्मत करता है, हमें से कौन कोशिश करता है। तो मैं अर्ज कर रहा था साथियों कि अभी रमजान हमारे और आपके ऊपर से कल आया हमारे और आपके ऊपर, और आज देखिए देखते देखते रमजान मुबारक के कई दिन गुजर गए, आधे से ज्यादा बल्कि दो तिहाई तकरीबन गुजर चुका है। अब जो दिन बाकी रह गए हैं साथियों, सच पूछिए तो हकीकत में पूरे रमजान का खुलासा जिसे कह लीजिए ये है, अब जो दिन बाकी रह गए हैं ये दिन खुसूसी तौर पर अल्लाह तबारक व ताला की रहमत के नुजूल के दिन हैं, ये जो दिन रह गए हैं खुसूसी तौर पर अल्लाह तबारक व ताला की मगफरत के दिन हैं, ये दिन जो रह गए हैं अल्लाह तबारक व ताला के आज़ाब और जहन्नम से निजात के दिन हैं। इसीलिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे और आपके अमल के बरखिलाफ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुबारक आशरे के अंदर जो आने वाला है जिस कदर इबादत किया करते थे और अपने आप को मशगूल रहा करते थे, किसी और आशरे के अंदर या साल के किसी और दिन में इतने आप में आप मशगूल नहीं रखते थे। आप ताज्जुब करेंगे, हदीसों से पता चलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुबारक आशरे के अंदर कुछ खसूसी अमल अंजाम दिया करते थे जो दूसरे आशरों में नहीं था। मिसाल के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आशरे के तमाम रातों को मुकम्मल शब बेदारी किया करते थे, रातों को सोया नहीं करते थे, और अगर कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए भी तो वो सोना सिर्फ नाम का था बस। बल्कि हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बल्कि हजरत अली की भी रवायत है कि इस आशरे के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस सिर्फ नाम के सोया करते थे, बल्कि बाद रवायात में है कि आपकी आंखों में झपक भी नहीं आया करती थी, इस कदर आप जगह बेदार रहा करते थे। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा हदीस आम तौर बुखारी और मुस्लिम के अंदर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दखल अल-अशर शद्द मीज़रहु वजद्द वअयक़ज़ वअहया लैलहु वअयक़ज़ अहला, कि आप अपनी कमर कस कस लिया करते थे, आप बड़ी मेहनत किया करते थे, अपने अहल अयाल को भी जगाया करते थे और रातों को आप जिंदा रहा करते, क्या मतलब रात को जिंदा रखते थे, क्या मतलब रात को जिंदा रखना क्या मतलब है, यानी आप रात में सोया नहीं करते थे। इस मुबारक आशरे के अंदर हम आम तौर पर यह उज्र पेश करते हैं साथियों, वही हमने कहा कि हमारे सामने उज्र पेश करने के बड़े बहाने और बड़े तरीके हैं। आम तौर पर हम यह उज्र पेश करते हैं भाई हमारा काम क्या है, मुश्किल है, हम ड्यूटी वाले आदमी हैं, हम मेहनत वाले आदमी, हम रात में जाग नहीं सकते, और इस उज्र का काफी हद तक एक समझिए कि एक जवाब भी है, ये उज्र पेश करने का एक जवाब भी है कि यकीनन हम लोग क्या हैं, नौकरी वाले हैं और ड्यूटी वाले हैं, सारी रात को हम और आप जाग नहीं सकते, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला, इसीलिए हमने कहा कि अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदे के ऊपर बड़ा रहीम है। मैं सिर्फ यही थोड़ी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ आप लोगों को, बड़ा रहीम है अल्लाह तबारक व ताला, बड़ी रहम करने वाला अल्लाह तबारक व ताला आपकी नीयतों को देखता है, आपकी नियतों को देखता है, आपको आजमाता है, आपके अमल की कसरत को नहीं देखा करता। आपकी नियतों के बारे में अल्लाह ताला को मुकम्मल पता है कि ये उज्र और जो बहाना कर रहा है आया इस उज्र और बहाने में वो सच्चा है या कि झूठा है। अल्लाह तबारक व ताला देखिए
अगर हकीकत में कोई मशगूल है और यकीनन मशगूल है कि वो नहीं बेदार रह सकता, इसलिए कि फजर के बाद से उसकी ड्यूटी है, जिस तरीके से हमारे बहुत से भाइयों के सामने ये उज्र है और ये उज्र है मबनी पर हकीकत, बीच में कोई शक नहीं है, इस पर उनकी कोई गिरफ्त नहीं है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला उनसे बाद ऐसी मुख्तसर चीज़ों का अल्लाह तबारक व ताला उनसे मुतालबा करता है कि वो अपनी नीयत और मामूली अमल से पूरी रात जागने का सवाब हासिल कर सकते हैं, पूरी रात। लेकिन क्या होना चाहिए, असल में ये नीयत होनी चाहिए, काश के ये एहसास होना चाहिए, दिल के अंदर एक तड़प होनी चाहिए, दिल में एक बहुत बड़ा गम होना चाहिए कि काश के मेरा काम भी ये मुश्किल ना होता तो मैं भी पूरी रात जाकर के इबादत करता। अगर अपने बंदे के दिल के अंदर इस एहसास को अल्लाह ताला ने महसूस कर लिया तो साथियों मैं कहता हूं कि अगर आप सिर्फ ऐशा की नमाज और तरावीह के अंदर इमाम के साथ आखिर तक शरीक रहें और फिर वक्त पर उठ करके जमात से फजर की नमाज पढ़ ले तो अल्लाह तबारक व ताला आपको पूरे रात के क़याम का सवाब देगा। अल्लाह तबारक व ताला आपके दिलों को देखता है, आपके अकवाल जो बहानेबाजी को हो ये हो उनसे अच्छी तरीके से अल्लाह तबारक व ताला वाकिफ है। इसलिए हमारे यहाँ जो एक मिसाल बयान करते हैं, बल्कि यहाँ अरब में भी एक मिसाल है कि एक शख्स है वो नमाज नहीं पढ़ता, मस्जिद नहीं आया करता था, उसकी बीवी हमेशा उसे झिड़कती रहा करती थी, जाओ देखो सारे लोग अदान हो गई है, नमाज पढ़ रहे, तुम भी नमाज पढ़ने जाओ। एक दिन बड़ा तंग आया अपनी बीवी से, बड़ा तंग आया, अदान हुई, अच्छी तरीके से गया, वजू किया और टोपी रखा अपने सर के ऊपर और चला। जब मस्जिद के दरवाजे पर पहुंचता है तो क्या देखता है कि मस्जिद दरवाजा बंद है, कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह रुकावट तेरी तरफ से है, मेरी तरफ से कोई रुकावट नहीं, घर वापस चला गया। तो हमारा और आपका हाल ये है, हमारा आपका हाल क्या है, ये है कि रुकावट उन लोगों की तरफ से है, हमारी तरफ से कोई रुकावट नहीं है, लेकिन दिल के अंदर उसके दिल में क्या था, दिल में हाँ यही हाल हमारा और आपका है। बहानेबाजियां तो हम करते हैं और बहुत सी बहानेबाजी करने में हम और आप हक बजाने भी हैं, लेकिन जरा सोचें क्या हमारे दिल के अंदर वो कुहन है, वो जलन है। उसकी एक सबसे वादे मिसाल हो सकती है कि हम आसानी से छुट्टी ले सकते हैं, अरे हमने छुट्टी ली, यही तो हम कहते हैं कि हम नहीं चाहते कि हमारा दुनिया का किसी किस्म का नुकसान हो, है कि नहीं, हम दुनिया का कोई नुकसान करें हमारे दीन का और इबादत का जो नुकसान हो जाए हो जाए। तो अर्ज करने का मकसद, यकीनन अगर हमारे साथियों में कोई शख्स माजूर है और वो नहीं शब बेदारी कर सकता तो वो इन दो चीजों का एहतमाम कर ले, अल्लाह तबारक व ताला उसे पूरी रात क्याम का अजर देगा। वो किस चीज का, किस चीज का, ऐशा की नमाज जमात से और इमाम साहब 8 रकात तरावी पढ़ाएं, 6 रकात पढ़ाएं, 4 रकात पढ़ाएं, जो कुछ पढ़ाएं उनके साथ शुरू से लेकर के आखिर तक शरीक हो। ये नहीं कि 2 रकात पढ़ा, देखा इमाम साहब तो किरात लंबी कर रहे हैं और होता ही नहीं होता है, 4 रकात पढ़ा ये इमाम साहब तो दिन भर हम काम किए थके रहते हैं और इमाम साहब का ये तो आराम से एसी के अंदर बैठे हुए, इनका कौन, इनको कौन तकलीफ है, 2 रकात 4 रकात पढ़े और वापस चले आए। जरा सोचें, वल्ला सहाबे किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन खड़े होते थे तो अपने साथ छड़ी लेकर के खड़े हुआ करते थे, अपने साथ छड़ी लेकर खड़े होते थे, क्यों, इसलिए कि इमाम इतनी लंबी किरात किया करता, इतनी लंबी किरात किया करता था कि सीधे खड़े नहीं हो पाते थे, लेकिन फिर भी उसे बर्दाश्त। बल्कि हजरत उस्मान इब्न अफ्फान के जमाने में बाद रावियों का कहना है कि लंबे क्याम की वजह से लोग गिर पड़ा करते थे, इतना लंबा क्याम किया करते थे। और मुझे बड़ी पसंद बात आई है इसहाक इब्ने राहवे रहमहुल्लाह की, इमाम इब्ने इसहाक इब्ने राहवे की, कि उनसे किसी ने कहा कि मैं 50 आयतें 1 रकात में पढ़ता हूँ तो लोग कह रहे हैं कि लंबी पढ़ रहे हो, तो कहा ठीक है 40 पढ़ा करो, 40 आयतें पढ़ा करो, कहा कि इसको भी लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते तो कहा ठीक है और हल्की कर दो, यहाँ तक कि पता नहीं 20 या 10 आयत तक पहुँचे, तकरीबन 1 सफ़ा या 1.5 सफ़ा, कहा लोग कहते हैं ये भी लंबी है, तो कहा तरावी पढ़ाया ही ना करो तुम उनको। यानी जो आदमी तरावी के अंदर
एक सफ़े और दो सफ़े डेढ़ सफ़े भी ना सुन सके, उसे भी भारी महसूस करे, वो क्या करने आया है? फिर बैठा रहे अपने घर के अंदर। तो साथियों, कहने का मतलब यह है कि इंसान के दिल के अंदर यह एहसास होना चाहिए, काश के मुझे भी मौका मिलता, मुझे भी छुट्टी मिल जाती, मेरे पास भी ऐसा काम होता कि मैं उस काम को मुअख्खर कर सकता, तो मैं भी पूरी रात जागता रहता। और इसीलिए कहता हूं साथियों, इस्लाम ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे और आपके लिए कोई हुज्जत बाकी नहीं रखी है कि हम ये काम नहीं कर सकते। एक हदीस के अंदर जो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अब्दुल्लाह बिन अम्र, इन लोगों से मौकूफन मरवी है और हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर से मरफूअन मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स ऐशा के बाद वितर के बाद 4 रकात सुन्नत पढ़ लेगा, कितना? सिर्फ 4 रकात। शर्त यह है कि ऐशा की नमाज जमात से पढ़े, शर्त यह है कि वो मेहनत का काम करने वाला हो, मुश्किल काम में हो, वो सब शब बेदारी ना कर सकता हो, वो तहज्जुद ना पढ़ सकता हो, तो इस 4 रकात के एवज में अल्लाह तबारक व तआला उसे लैलतुल कद्र में क़याम का सवाब देगा। ये किस बुनियाद पर साथियों? सिर्फ एहसास की बुनियाद पर। सिर्फ किस बुनियाद पर? परेशानी की बुनियाद पर, इस गम की बुनियाद पर कि मेरा काम इतना मुश्किल है कि मैं रात का क़याम नहीं कर सकता, लेकिन दिल के अंदर एक कुड़न है, एक तड़प है कि काश कि मुझे भी मौका मिलता, काश के मैं भी हाफिज़े कुरान होता, काश के मैं भी कारिये कुरान होता, काश के मेरा भी काम आसान होता, काश के मैं भी इस महीने में छुट्टी ले लेता तो मैं भी अल्लाह ताला से इबादत करके अल्लाह ताला के लिए अपनी आखिरत को बना लेता। तो कहने का मतलब है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे अहम अमल यह रहा है कि पूरी रात आप क्या है, बेदार रहा करते थे। दूसरी बात देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आशरे के में तमाम रातों को अपने अहलो अयाल को ही बेदार रखते थे, बल्कि हजरत अनस बिन मालिक की रवायत है, हजरत अब्दुल्लाह अली बिन अबी तालिब की रवायत है कि हर वो बच्चा जिसके अंदर नमाज पढ़ने और बेदार रहने की ताकत रहा करती थी, अल्लाह के रसूल साहब उसको ही बेदार रखा करते थे। मैं ये देख रहा हूँ कि बताना चाहता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल था हमारे अमल से किस कदर मुख्तलिफ है। हम में से अगर कोई शख्स बड़ी बहादुरी कर लिया और बड़ा बुजुर्ग बन गया, बड़े बन गए, साहब बन गए, तो अपने तौर पर जाकर के इबादत कर लिया और बच्चों की कोई परवाह नहीं है। कितने लोग ऐसे हैं कि उनके बच्चे फजर के वक्त सोए रहा करते हैं, और तहज्जुद की बात तो छोड़ दीजिए, सोए रहा करते हैं और अपने नमाज पढ़ लिया करते हैं और कोई गुस्सा नहीं आता बच्चे के ऊपर। और अगर वही बच्चा बाहर कमा रहा है, एक महीना तनख्वाह उनको भेज करके अगर अपनी बीवी को भेज दिया तो क्या होता है, हो जाती मुसीबत। जितने यहां लोग कमा रहे हैं जानते होंगे, उनका उनके बाप से ही बहुत बड़ा इख्तलाफ है कि मोहतरमा चाहती है कि हमें पैसा मिले, लेकिन हमारे मियाँ हमारे पियाँ है कि नहीं है, और बाप माँ क्या चाहते हैं कि पला खिला पिला के किसने बड़ा किया है, हमने बड़ा किया, हमें मिलना दे, है इख्तलाफ कि नहीं इख्तलाफ है। लेकिन भला बताइए, उन माँ बाप से पूछिए, कभी बच्चे के नमाज के छोड़ने पर भी तुम नाराज हुए हो? कहीं बच्चे का रोजा छोड़ने पर भी नाराज हुए हो? कहीं बच्चे के बारे में यह भी सोचा है तुमने? इसका मतलब तुम्हें बच्चे की सिर्फ दुनिया महबूब है, अपना मकसद, अपने मकसद से तुम बच्चे के लिए रो रहे हो और अल्लाह ताला के लिए नहीं। इसीलिए एक बुजुर्ग के बारे में मैं पढ़ रहा था, इमाम रजब रहमतुल्लाह अपनी एक किताब के अंदर नकल करते हैं कि एक बुजुर्ग का इंतकाल का वक्त आया तो उनकी माँ भी रोने लगी, उनकी बीवी भी रोने लगी, उनके वालिद भी रोने लगे, उनके बच्चे भी रोने लगे। कहा कि आखिर तुम लोग रो क्यों रहे हो, वजह क्या रोने की? माँ बाप ने कहा कि बेटा हमें किसके लिए छोड़ करके जा रहे हो, हमारा हाथ पकड़ने वाला अभी तो तुम ही हो, कौन मेरी निगरानी करेगा? बीवी से पूछा, बीवी ने ही जवाब दिया। बच्चे ने कहा अब्बू जान आखिर क्यों ना हम रोएं, इसलिए कि अभी तो हम अपने पैर पर खड़े भी नहीं हो सके, अभी तो हमें आपकी बड़ी जरूरत थी। उसने कहा कि अल्लाह के बंदो, तुम में से हर शख्स अपने लिए रो रहा है, कोई मेरे लिए नहीं रो रहा है, जब मेरा इंतकाल हो जाएगा तो कब्र में मेरे साथ क्या मामला पेश आने वाला है,
कोई मेरे बारे में नहीं रो रहा है कि जब मुनकर नकीर मुझसे सवाल करें तो मेरा जवाब क्या होगा, ये मेरे बारे में कोई नहीं रो रहा है, चलो मुझे तुम लोगों कोई जरूरत नहीं है, ये कहना था और उसका इंतकाल हो गया। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि साथियों, अमूमी तौर पर लोग किसकी परवाह करते हैं, अपने फायदे की तरफ देखते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आशरे के अंदर अमूमी तौर पर हर वो बच्चा जो बच्चा जाग सकता था, आज के जागने के तरीके से नहीं कि दिन भर सो रहे हैं, है कि नहीं है। मैं एक मिलने वाले हैं रियाद में, उनके जो 5 साल के और 4 साल के और 7 साल के बच्चे वो भी रोजा रखते हैं। आप लोग कहेंगे बड़ी अच्छी बात है, हाँ अच्छी बात है, लेकिन कैसे कैसे रोजा रखते हैं, पूरी रात जागेंगे। मेरे भाई खारी साहब बयान कर रहे थे, पूरी रात जागेंगे और फजर के घंटे डेढ़ घंटे के बाद सो जाएंगे। उठेंगे कब? असर के बाद। कब उठेंगे? असर के बाद। तो ये रोजा तो हर आदमी रख सकता है कि नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरीके से नहीं जगाते कि हाँ किसी को कंप्यूटर ला करके दे दिया वो खेल रहा है, किसी को कोई और खिलौना दे दिया है, कोई और लेकर के बाहर कहीं पार्क में घुमाने के लिए चले गए हैं, किसी मार्केट में चले गए, इसलिए नहीं, इस तरीके से नहीं। किस लिए जगाया करते थे? इबादत के अंदर, अल्लाह ताला के जिक्र के अंदर, अल्लाह ताला से दुआ के अंदर। तो अर्ज करने का मकसद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरा मामूल जो बुखारी शरीफ में मजकूर है, वह आई कदा अहल अहया लैला व आई कदा अहला, आप अपने अहलो अयाल को बेदार रखा करते थे। और साथियों, बदकिस्मती से यह सुन्नत आहिस्ता आहिस्ता हमारे अंदर से छूटती जा रही है। हमारे सलफ का ये तरीका रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद से लेकर के हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत उमर तफसीर की किताबों में सूरह ताहा के आखिर की तफसीर में उठा कर देख लिए, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु रात को जब उठते थे तहज्जुद के लिए 2 रकात 4 रकात पढ़े, उसके बाद अपने अहलो अयाल से कहे थे कूमू, तुम लोग उठो और नमाज पढ़ो। फिर उसके बाद अल्लाह ताला का ये फरमान पढ़ा करते थे, वअमुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, तुम नमाज पर खुद भी जमे रहो और अपने अहल अयाल को भी नमाज का हुक्म दो। और हम अल्लाह के रसूल से मोहब्बत का दावा तो करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का अंगूठा तो चूम लेते हैं। आज मैं जुमा में था तो देखा एक साहब जो इमाम ने कहा अशहदु अन्न मुअज्जिन मोहम्मद रसूलुल्लाह, तो छुप करके कोई देख तो नहीं रहा, इसलिए कि यहाँ लोग डरते हैं ना, कहेंगे ये बिदाती है, छुप करके अपने हाथों से करके अपने आँखों पर लगा रहे हैं। इस बिदात के ऊपर इतनी सख्ती के साथ वो अमल पैरा हैं। तो अर्ज करने का मतलब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम आने पर अंगूठा तो चूम लेते हैं, लेकिन क्या आपकी इत्तबा का हक अदा हो गया? आखिर सुनन तिर्मिजी सुनन अबू दाऊद वगैरह की उस हदीस पर आप लोग क्यों नहीं अमल करते, आखिर क्यों नहीं अमल करते? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्मान गनी की रवायत है, आप ने इरशाद फरमाया कि मर्द अगर रात को उठता है नमाज पढ़ने के लिए, वजू करता है, तो और अपनी बीवी को भी उठाता है, अगर वो उठना नहीं चाहती है तो उसके चेहरे पर पानी के छींटे मारता है। अल्लाह ताला उस मर्द से बड़ा खुश होता है, राजी होता है। इसी तरीके से उस औरत से भी अल्लाह तबारक व तआला बड़ा राजी होता है। कौन औरत? जो औरत उठती है नमाज तहज्जुद के लिए, रात में क़याम करती है, वजू करती है, अपने मर्द के लिए सर्दी में गर्म पानी ला करके रखती है कि हाँ उठिए 2 रकात पढ़ लीजिए। ये वो वक्त है जिस वक्त की दुआ अल्लाह ताला कबूल करता है, ये वो वक्त है जिस वक्त अल्लाह ताला के फरिश्ते तुम्हारी नमाज में हाजिर रहा करते हैं, तुम दुआ करते हो अल्लाह ताला तुम्हारे फरिश्ते तुम्हारी दुआ पर आमीन बोलते हैं। और ये वक्त है कि अल्लाह तबारकुत्तआला अरशे बरी से समाए दुनिया के ऊपर नुज़ूल फरमा चुका है। और जब मर्द नहीं उठना चाहता है तो बीवी उसके चेहरे पर पानी के छींटे मारती है। अल्लाह ताला ऐसे मर्द से और ऐसी औरत से खुश होता है। जरा सोचिए, आज अगर हम ड्यूटी पर जाना चाहते हैं और हमारा शर्ट प्रेस नहीं है तो बीवी के ऊपर पूरा बुखार अपना उतार देंगे, होता ही नहीं होता है। खाना बना, नमक थोड़ा सा ज्यादा हो गया तो, चाय बनी, शक्कर थोड़ी सी ज्यादा हो गई तो सारा का सारा गुस्सा हमारा उनके ऊपर उतर जाएगा। लेकिन बीवी दीन का क्या काम करती है, क्या दीन के बारे में अमल करती है, इसकी तरफ हमारी कोई तवज्जो नहीं रहा करती। तो अर्ज करने का मतलब दूसरा काम अल्लाह के रसूल क्या था कि आप जो है अपने याद रखेंगे। पहला काम आपका क्या था कि आप रात भर, और दूसरा काम क्या था? तीसरा काम यह था कि आप अपनी कमर कस लेते थे।
شد میزرہو، جد و شد میزرہو، کمر کسنے کا معنی کیا ہے ساتھیو؟ اس کا دو معنی علماء نے بیان کیا ہے. ایک معنی تو علماء نے یہ بیان کیا ہے کہ اپنے اہل و عیال سے دور رہا کرتے تھے، ان راتوں میں شباشی نہیں فرمایا کرتے تھے، آپ کسی بیوی کے پاس ان راتوں میں نہیں جایا کرتے تھے، عبادت کے اندر اس قدر مشغول رہا کرتے تھے آپ، اللہ تعالیٰ سے ذکر اور اذکار کے اندر اس قدر مشغول رہا کرتے تھے، اپنے حقیقی محبوب سے لو لگائے ہوئے اس قدر آپ مشغول رہا کرتے تھے، منہمک رہا کرتے تھے کہ دنیا کے لذت کی کوئی پرواہ آپ کو نہیں رہا کرتی تھی. ایک معنی تو علماء نے یہ ذکر کیا، اور زیادہ تر علماء نے اس یہی معنی لیا ہے. دوسرا معنی علماء نے یہ لیا ہے کہ آپ تو اصل اعتکاف میں رہا ہی کرتے تھے، اس لیے بیویوں کے پاس آنے کا کوئی سوال نہیں ہوتا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بڑی محنت کیا کرتے تھے، اس لیے کہ مثلا کہتے نا ہم نے کمر کس لیے، کیا مطلب ہے، یعنی محنت کرنے کے لیے بالکل میں تیار ہوں، اس میں کوئی کوتاہی نہیں کروں گا. اس کا اندازہ آپ اس سے کر لیجئے کہ آپ کا چوتھا کام یہ تھا کہ آپ افطاری اور شام کے کھانے میں اپنا وقت ضائع نہیں کرتے تھے. ذرا دیکھیں ہمارے عمل میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے کے اندر افطاری میں اور شام کے کھانے میں اپنا وقت ضائع نہیں کرتے تھے، بلکہ 24 گھنٹے میں صرف ایک بار کھایا کرتے سحری کے وقت پر، 24 گھنٹے میں صرف ایک بار. ہماری ہر طرح گپ سڑا کے مشغول نہیں رہا کرتے تھے، بازار نہیں کیا کرتے تھے. ہمارے یہاں آپ دیکھیں گے کہ بازار سب سے زیادہ زور کس رمضان کے کس عشرے میں ہوتا ہے، جی آخری عشرے میں، پہلے دوسرے عشرے میں شاید بازار میں جگہ مل بھی جائے، ہے کہ نہیں ہے، اور آخری عشرے میں وہی کب، دن میں کی رات میں، جی یہ دیکھ لیجئے. ہم بھی تو محنت کر رہے ہیں نا، ہم بھی تو نہیں سوتے ہیں نا، ہم بھی تو محنت کر رہے ہیں، لیکن دیکھیے ہماری محنت میں اور حقیقی محنت جو ہے کتنا فرق ہے دونوں میں. یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ابن ابی عاصم نے کتاب الصیام میں نقل کی، حافظ ابن رجب رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ یہ روایت قابل اعتماد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں افطار نہیں کیا کرتے تھے، شام کا کھانا نہیں کھایا کرتے تھے آپ، جی افطار نہیں کرتے تھے، آپ افطار بھی نہیں کرتے تھے، شام کا کھانا بھی نہیں کھاتے تھے، آپ صرف ایک بار کھانا 24 گھنٹے میں کھایا کرتے تھے تب سحری کے وقت میں. اور اس طرف اشارہ بخاری شریف میں بھی ہے، تعجب کریں گے ہمارے مولوی صاحب ابھی لوگ یہ کیا کریں، لیکن بخاری شریف میں اس طرف اشارہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وصال کیا کرتے تھے، یعنی ایک دن 24 گھنٹے یا 2 دن کا لگاتار روزہ رکھتے، درمیان میں آپ کچھ کھاتے نہیں تھے، ہے نا بخاری شریف میں. تو صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم بھی آپ کی طرح وصال کیا کریں گے، یعنی ہم بھی افطار نہیں کریں گے. آپ نے کہا کہ تم لوگ اتنی طاقت تم میں نہیں آ سکتی، اللہ تعالیٰ مجھے قوت دیتا ہے، ہے کہ نہیں ہے. لیکن صحابہ کرام نے ضد کیا تو اللہ کے رسول نے کہا کہ ٹھیک ہے چلو میرے ساتھ، چلو تم بھی میرے ساتھ. تو ایک دن ان لوگوں نے وصال کیا، دوسرے دن وصال کیا، اب بالکل ڈھیلے پڑ گئے، اور قسمت سے تیسرے دن چاند نظر آ گیا. بخاری شریف میں حدیث ہے، قسمت سے تیسرے دن کیا ہے، کہا کہ اگر چاند نہ نظر آئے تو ان لوگ دکھاتا میں جائے، ہے کہ نہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ وصال کیا رمضان ہی کے مہینے میں تو تھا نا، ورنہ دوسرے مہینے کا چاند نظر آئے افطار کرنا واجب نہیں ہے، ہے کہ نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے آپ نے فرمایا جسے وصال کرنا ہے وہ سحر تک وصال کرے، جسے وصال کرنا ہے وہ سحر تک وصال کرے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چوتھا معمول خصوصی اس عشرے کے اندر یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف 24 گھنٹے میں ایک بار کھاتے اور پیتے تھے. یہ نہیں کہ ہماری طرح اگر جی کھانا شام کا نہیں کھایا لیکن افطاری اتنا کر لیا ہے کہ کھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کہ نہیں ہے. اور لے کھجور اتنا کھا لیا اور چائے پر چائے چل رہی ہے، دہی بات چائے تو ویسے بھوک مار دیتی ہے، ایسا ہی نہیں ہوتا ہے، نہیں یہ نہیں تھا، بلکہ آپ کچھ بھی نہیں، اس قدر مشغول رہا کرتے تھے، اس قدر منہمک رہا کرتے تھے، اپنے رب سے اتنی لو لگائے رہا کرتے تھے کہ آپ کو کھانے پینے کوئی پرواہ نہیں رہا کرتی تھی، صرف 24 گھنٹے کے اندر آپ ایک بار کھایا کھائے.
ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल रहा है। मैं ये नहीं कहता कि हम ये करें, जाहिर बात हम नहीं कर सकते, ना हमारे लिए सुन्नत है, लेकिन कम से कम ये तो होना चाहिए ना कि इफ्तारी करने बैठे तो अल्लाह ताला को भूल जाते हैं और सहरी खाने बैठे तो। साथियों ये बड़ी कोताही हमारे और आपके अंदर है, वल्लाह बताइए सहरी का वक्त अल्लाह ताला के किस कदर मकबूल वक्त है कि नहीं है? उस वक्त अल्लाह ताला कहाँ होता है समाये दुनिया के ऊपर और निदा देता है कोई मांगने वाला जिसको मैं जिसकी मांग पूरी करूं, है कोई मगफरत चाहने वाला जिसे मैं माफ कर दूं, है कोई चाहने वाला जिसकी चाहते पूरी कर दूं, ये निदा देता है अल्लाह तबारकुत्तआला। लेकिन हम किस चीज में मशगूल हैं जी? खाने और पीने में। हम ये नहीं कहते आप सहरी न खाए, सहरी खाए, सहरी खाना सुन्नत है, आपने फरमाया बरकत है बल्कि सुन्नत मुअक्कदा है सहरी खाना। लेकिन मेरे कहने का मतलब यह है कि उसी वक्त में से थोड़ा सा अगर वक्त निकाल करके अगर हम थोड़ा सा 10 आयत ही कुरान की पढ़ लें, हम 2 रकात ही पढ़ करके अल्लाह ताला से दुआ कर लें, हम एक कमरे के अंदर 4-5 साथी रहा करते हैं, तकरीबन सारे साथी तो सहरी नहीं तैयार करते ना, एक तो बारी रहती है ऐसे रहती है, एक साथ सहरी तैयार कराओ, सारे लोग क्या है अपना या तो बैठे गप कर रहे हैं या तो टेलीविजन देख रहे हैं या तो इस वक्त को अगर काम में लगा करके अगर थोड़ा सा अल्लाह ताला का जिक्र कर ले तो मैं नहीं कहता कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीके से आप लोग भी 24 घंटे में सिर्फ एक ही बार खाइए, नहीं है। मेरे कहने का मकसद है कि ये मुबारक अय्याम जो आ रहे हैं आखिरी अशरा, इन अय्याम को जरा कुछ काम में तो ले आना चाहिए, इनसे कुछ फायदा तो उठाना चाहिए ताकि अल्लाह तबारक व तआला का नज़दीक हमारे लिए गवाह तो रहे। जरा सोचें साथियों, जुल्फी तो बड़ा शहर मुझे मालूम नहीं है, हमारे अलगात में 15 शाबान से लेकर के 15 रमजान तक तकरीबन 10 जनाजे हुए हैं छोटे शहर के अंदर, कितना नहीं। और उनमें सब लोग बूढ़े ही नहीं थे, जो आप लोग कहेंगे अरे बूढ़े हैं उनको तो मरना ही है, हमारी मौत भी कहां आने वाली है, उसमें सब लोग बूढ़े ही नहीं है। ये मसाद कंपनी रोड वाली जो काम कर रही है आपके यहां ना, इसमें काम करने वाला जो बड़ा इंजीनियर था, शायद यहां का भी इंजीनियर रहा, शाबान के आखिरी दिनों में सुबह देख रहे हैं कि ऑफिस नहीं खुला, दरवाजा मारे ये किए, मालूम हुआ जब दरवाजा तोड़े गए तो अपने कुर्सी पर ऐसे बैठा हुआ मरा, अभी शादी भी नहीं, बिल्कुल जवान है। एक शख्स को अभी आए हुए 1 महीना भी अपने मुल्क से नहीं हुए थे, बाप ने वीजा भेजा, 20 साल का जवान है, कितना 20 साल का जवान, जा रहा था किसी गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ और उसका इंतकाल हो गया। एक और शख्स हमारे ही मुल्क का रहने वाला, मुश्किल से आज 1 हफ्ते की बात है, मुश्किल से 1 हफ्ते, अभी पिछले हफ्ते शनिचर को हमारे ख्याल उसके जनादे की, इतवार को उसके जनादे की नमाज पढ़े अलगात में, इतवार या शनिचर को, वो जो अब्दलिया करोड़ है उससे आ रहा था, तेजी से भागता, एक सऊदी 20 साल का रहा होगा, सऊदी रहा होगा, दोनों की गाड़ी टकराई, एक तो वहीं पर फौरन ही खत्म हो गया और दूसरा पता नहीं किस हाल में, यहाँ नहीं काम बना तो उसको रियाद वगैरह कहीं भेज दिया गया है, और डॉक्टर लोग कह रहे हैं कि जिंदा भी रहा तो किसी काम का, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ बड़ी हाँ। तो अर्ज करने का मकसद साथियों कि उम्र जो हमें अल्लाह ताला ये मौका दे रहा है, इस मौके को थोड़ा गनीमत समझना चाहिए। ये रमजान हो सकता है कि आइंदा रमजान हमें मिल पाता है कि नहीं मिल पाता है पता नहीं, ये लैलतुल कद्र जो आने वाली है, इस लैलतुल कद्र के अल्लाह तबारक व तआला पूरे इंसानों किसको मरना है, किसको जीना है, कौन पैदा होगा, कौन मालदार होगा, कौन गरीब होगा, किसके ऊपर क्या मुसीबत आएगी, अल्लाह तबारक व तआला सारा बजट फरिश्तों के हवाले कर देने वाला है। हमें क्या मालूम कि हमारा और आपका लाभ भी उसमें मौजूद हो। किसी ने फरिश्ते के साथ अपना कोई रिश्ता कायम किया है, किसी का सोर्स चलेगा कि यहां पर आप पास इकामा नहीं है, रास्ते में जा रहे हैं, पुलिस वाला आपकी पहचान का है तो आपको छोड़ देगा, वहां भी होने वाला है ये जी? नहीं होने वाला है। तो कहने का मतलब है कि अय्याम को गनीमत समझे कि देखे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर मेहनत किया करते थे, ये वो हैं जिनके अल्लाह ताला ने अगले पीछे तमाम गुनाहों को माफ कर दिया था। 5वां काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब और ईशा के बीच में रोज आना गुस्ल फरमाया करते थे, मगरिब और ईशा के बीच में रोज आना गुस्ल फरमाया करते थे।
حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ روایت جو ابھی ہم نے ذکر کی ابن ابی عاصم کے حوالے سے, اسی کے اندر یہ موجود ہے. اور ہم تعجب نہ کریں, ہمارے سلف امام ابو جعفر مشہور امام, امام ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ, ہر طالب علم اس کا نام جانتا ہوگا, وہ بیان کرتے ہیں کہ سلف اس بات کو مستحب سمجھتے تھے کہ آخری عشرے کی ہر شب کو مغرب کے بعد عشاء سے پہلے. کیوں ساتھی, وجہ کیا ہے اس کی, ذرا سوچیں آپ کیوں. اس لیے کہ یہ عشرے جو ہیں اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمتوں کے عشرے ہیں. اسی عشرے کے اندر اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر رکھی ہے, وہ رات جس رات کو اللہ تعالیٰ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں, ہے کہ نہیں ہے, حضرت جبریل علیہ السلام اور بندوں سے آ کر کے ان سے ملاقات کرتے ہیں. آپ بھلا بتائیے, آپ کو اگر شہر کا امیر اگر آپ کو دعوت دے جانے کے لیے تو آپ انہیں کپڑوں میں چلے جائیں گے؟ جی, اس سے پہلے نہائیں گے کہ نہیں نہائیں گے, شیپ بنائیں کہ نہیں بنائیں گے, جو بنانا ناجائز اور حرام ہے کہ نہیں ہے, ہے نا. خوشبو اپنے پاس نہیں ہوگی تو اپنے بغل کوئی خوشبو ہے کہ نہیں ہے, یا جا کر کسی بقالے سے 5 ریال کا اپنا اسپرے لے کر کے ہاں ادھر اور اس طرف تاکہ پسینے کے اندر کوئی بدبو نہ آنے پر, ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح بات ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سلف اسی وجہ سے کہ آج اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمتیں نازل ہونے والی ہیں, آج کی راتوں میں اللہ تعالیٰ خصوصی کا فضل ہونے والا ہے, تو ہم ایسی حالت میں ایسی حالت میں ان راتوں میں رہیں کہ ہماری حالت دیکھ کر کے لوگوں کو بھی اچھا لگے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی اہتمام کیا کرتے تھے ان شب کے اندر نہانے کا. اور بات لمبی ہوتی جا رہی, میں اتنا لمبا نہیں کرنا چاہتا تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت بخاری اور مسلم میں متعدد کتب حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے کا اعتکاف کیا کرتے تھے. آخری عشرے کا اعتکاف, یعنی اعتکاف کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اعتکاف کا معنی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے دنیا کے تمام کاموں سے, دنیا کے تمام جھنجھٹ سے ہٹ کر کے انسان مسجد کے کسی گوشے میں بیٹھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر اذکار کرنا شروع کر دے, سونے کے لیے نہیں, ذکر اور اذکار کے لیے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس اعتکاف, اس سنت کا اس قدر اہتمام کیا کرتے تھے, اس قدر اہتمام کیا کرتے تھے کہ ایک بار ایسا ہوا کسی سفر کی وجہ سے آپ رمضان کے آخر کا اعتکاف نہیں کر سکے, تو آپ نے شوال میں 10 دن کا اعتکاف قضا کیا تھا, اس کا قضا کے طور پر آپ نے کیا تھا. اور جس سال آپ کا انتقال ہوا ہے اس سال آپ نے 10 دن نہیں بلکہ 20 دن کا اعتکاف, سنا ہے نہیں سنا ہے؟ یہ کیوں کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس لیے کہ دنیا کے تمام جھنجھٹ سے ہٹ کر کے, بیوی بچوں سے بھی ہٹ کر کے, دنیا کے تمام کاموں سے ہٹ کر کے کیا کریں, ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے اکٹھا ہو جائیں. تو ساتھیو, عرض کرنے کا مقصد ہے, پہلی بات یہ تھی, لمبی ہو گئی, کہ یہ مبارک عشرہ ہے, اس کو ہم غنیمت سمجھتے ہوئے جو کچھ بھی ہم سے ہو سکتا ہے, نماز کے اندر ہو, تراویح میں ہے, ذکر ہے, دعا ہے, صدقہ ہے, خیرات ہے, جو کچھ بھی ہے کر کے اللہ تبارک و تعالی کو کسی طریقے سے راضی کر لے. ایک بات شیخ, کتنا وقت ہے؟ اچھا, دوسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں, دیکھیے دوسری بات جو بڑی اہم ہے وہ ہے کیا, شیخ نے کہا تھا کہ لیلۃ القدر سے متعلق یہ عشرہ بڑی فضیلتوں کا عشرہ ہے, اللہ تعالیٰ نے اس عشرے کو بڑی فضیلت دی ہے, ان میں سے ایک فضیلت یہی ہے کہ یہ عشرے, اس عشرے کے اندر لیلۃ القدر ہے. کیا ہے؟ لیلۃ القدر. لیلۃ القدر ایک رات ہے, لیکن کتنی راتوں کے برابر ہے؟ جی 1000 رات, 1000 مہینے, یعنی کتنی راتیں ہوں گی اس میں؟ 83 سال بتا دیا آپ نے, کتنی راتیں ہوں گی؟ ارے بھائی 30 کو 1000 سے ضرب دیجئے نا, ایک رات ہے اور 1000 مہینے, کتنے مطلب کیا ہے؟ 30,000 رات کے بعد ہے کہ نہیں ہے؟ ایک مہینے میں کتنے دن ہوں گے؟ 30 دن ہو گئے نا, اور 30 کو آپ ضرب دیں کس سے تو کتنا ہو جائے گا؟ یعنی ایک رات کتنے راتوں کے برابر ہے؟ 30,000. لیکن کیا اس رات میں, سوال ہے کیا اس رات میں بس ایسے ہی یہ رات ہے؟ نہیں, یہ اس رات کا مقصد یہ ہے کہ جو آدمی اس رات کو عبادت کر لے گا گویا کہ اس نے 1000 مہینے عبادت کیا ہے.
और ये ताज्जुब की बात ना करें, हाँ उसको मैं दुनिया की मिसाल से दूं शायद आप आसानी समझ जाएं। ये बताइए कि यहाँ कुछ लोग हैं जिन्हें सऊदी आए हुए 20 साल 25 साल हो गया, कुछ लोग होंगे कि नहीं होंगे जी, है ना। ये बताइए कि उस वक्त पाकिस्तान से खबर और हिंदुस्तान से खबर आने के लिए कितना वक्त लगता था जी? बहुत टाइम लगता है, एक महीने से कम लगता नहीं था भाई। आप खत लिखिए बहुत जल्दी पहुंचा तो 20-25 दिन तो लगेगा ही ना, और वहां से जवाब अगर दूसरी दिन जवाब लिख दिया उन्होंने तो कितना दिन लगेगा, यानी कितने दिन हो गए। यानी आप यहां पर आए हैं, अपने आने की खबर कितनी देर में पहुंचा सके आप, और फिर उनकी खबर कितने दिन में। लेकिन आज आज यानी वही काम जो 1.5 महीने 2 महीने में होता था, आज वही काम 1 मिनट के अंदर भी नहीं लगता है, है कि नहीं है। ये दुनिया की मिसाल ले लीजिए, यही मिसाल ले लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको ये जो मौके फराहम किए हैं, ये मौके फराहम किए खा जमाने के लिहाज से हो खा जगह के लिहाज से हो। मिसाल के तौर पर आप इस मस्जिद में 2 रकात नमाज पढ़ें, आपको कितना अजर मिलेगा? 2 रकात का 20 रकात बराबर मिलेगा? हाँ भाई, एक नेकी 10 के बराबर होती कि नहीं होती है, है कि नहीं है। कितना मिलेगा आपको? 20 मिलेगा। और हरम शरीफ में ही 2 रकात पढ़िए तो कितना अजर मिलेगा आपको जी? 2 लाख। आप इसी पर कयास कर लीजिए आप, है कि नहीं। दुनिया यानी जब दुनिया में किसी चीज के अंदर इतनी तेजी हो सकती है, वो काम जो महीनों में होना चाहिए वो मिनट में हो सकता है। तो अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत से साथियों, फजल से रहम से ये बईद है कि जो नमाज हम यहां अगर 2 लाख नमाज, है कि नहीं, 2 लाख नमाज पढ़ने में कितनी देर लगेगी हमें, आप बताइए। यहां अगर हम पढ़े तो बहुत टाइम लगे, यानी जितने टाइम के अंदर हम सवाब यहां 2 लाख नमाज के पास होते, वहीं पर जो है मक्के में जाएं तो हम आप 3-4 मिनट के अंदर सवाब हासिल कर सकते। आ रही बात समझ? यही मिसाल लैलतुल कद्र की है कि अगर हम आम दिनों में पूरे साल इबादत करते रहें, पूरे साल रात में सोए ही नहीं, मगरिब के बाद से लेकर के फजर की अदान होने तक हम सिर्फ अल्लाह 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 नमाज में, कुरान मजीद की तलावत में, जिक्र में, अजकार में मशगूल रहे, तो जो साल भर में जितनी नेकी नहीं जमा कर सकते हैं साथियों, उतनी नेकी हम उसके कई गुना नेकी हम एक रात के अंदर जमा कर सकते हैं। वो कौन सी रात है? लैलतुल कद्र है। अब अगर वो रात हमसे छूट जाए तो किस कदर बदबख्ती हमारी और आपकी है। आपसे मुतालबा नहीं कि आप पूरा साल जागते रहिए, आपसे मुतालबा नहीं कि पूरा महीने आप जागते रहिए, आपसे सिर्फ कितना है, 10 या 9 रातों के जागने का मुतालबा है बस। वो भी अगर आपसे नहीं हो सकता तो ठीक है, आप 21 को, 23 को, 25 को, 27 को और 29 को जागे। वल्लाह आपसे सवाल है मुझे, वल्लाह मैं कहता हूं हर इंसान अपने दिल पर हाथ रख करके कहे कि अगर आज शेख नसीरुद्दीन ये ऐलान कर दे कि जो आदमी ये 5 रातें मगरिब से लेकर के फजर तक यहां पर खड़ा रहेगा, क्या यहां पर खड़ा रहेगा, बैठेगा नहीं और सोएगा नहीं, 5वीं तारीख 5वें दिन के खात्मे के ऊपर उसे हम एक न्यू मॉडल बिल्कुल नई गाड़ी देंगे, तो हम में से कोई है जिसके अंदर कोताही करेगा जी? दिन में आपको आजादी है, आप सोते रहिए, जाइए चाहे जहां जाइए, आप कोई कोताही करेगा? वल्लाह कफील से लड़ाई करके झगड़ा करके उसे छुट्टी ले लेंगे, आप कहेंगे बहुत करेगा, हमारी तनख्वाह कटेगा और क्या करेगा, है वह सही कि नहीं? सही बात है। मैं ये मिसाल दे रहा हूं, जरा मुकारना किए, वरना वल्लाह एक मर्सिडीज गाड़ी 2 रकात नमाज का मुकाबला नहीं कर सकती। अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह सहिया के अंदर एक हदीस नकल करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं पर जा रहे थे तो क्या देखते हैं कि एक जगह चंद लोग इकट्ठा हैं कुछ लोग। पूछा कि क्या है? कहा कि एक मुर्दे को दफन कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर तशरीफ ले गए,
वहां पर खड़े होकर के कहा कि दो हल्की रकात नमाज, आपने क्या फरमाया, दो हल्की रकात नमाज जिसे तुम हकीर और मामूली समझते हो, रकअतानि खफीफतानि मिम्मा तहकिरूहुमा, दो हल्की हल्की रकात नमाज जिसे तुम मामूली समझते हो इस कब्र वाले के नजदीक दुनिया और दुनिया की सारी नेमतों से बढ़कर के। तो साथियों पांच दिन जागना अगर आपको एक मर्सिडीज गाड़ी हुए क्या मुकाबला करेगी आपकी दो रकात नमाज की, सोचने की बात है साथियों, सिर्फ एहसास की बात है। अगर लेकिन क्या है, हम कहते जरूर है कि हमारा ईमान अल्लाह पर है, अल्लाह के रसूल पर है, कयामत के दिन पर है, कुरान पर है, लेकिन सच पूछिए हकीकी ईमान हमारा इनके ऊपर नहीं है। अगर हकीकी ईमान हमारा इसके ऊपर हो जाए, अगर हकीकी ईमान हो जाए तो हमारे दिन हमारी जिंदगी बदल सकती है। अभी कल मैं अपने साथियों से बयान कर रहा था कि इमाम बुखारी रहमहुल्लाह अपनी किताब अल अदबुल मुफरद के अंदर नकल करते हैं कि बुखार अल्लाह के रसूल से खिदमत में हाजिर होता है बुखार, और कहता है आपके महबूब तरीन जो लोग हैं मुझे उनके हवाले कर दीजिए, उनके पास भेज दीजिए। आपने अंसार के घर की तरफ इशारा किया और अंसार के घरों में से कोई घर ऐसा नहीं था और घरों में कोई फर्द ऐसा नहीं था जो बुखार के अंदर मुब्तला ना हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर घर के अंदर दाखिल होते, एक एक की ज़ियारत करते और ज़ियारत करके वापस आते। एक दिन आप ज़ियारत करके वापस आ रहे थे, एक औरत भागी हुई आती है और कहती है ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सारे अंसार के यहाँ तो गए हैं लेकिन मेरे यहाँ नहीं आए, मैं भी अंसारी हूँ, मेरे माँ बाप भी अंसारी हैं, आपने मुझे क्यों छोड़ दिया। आप उसके घर तशरीफ ले जाते हैं और ये मिसाल दे रहा हूं कि ईमान की बात कर रहा हूं कि हमारा आखिरत पर अल्लाह के ऊपर हमारा ईमान साथियों बड़ा कमजोर है। जरा सोचें, आप उसके यहाँ तशरीफ ले गए और कहा कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे लिए दुआ करूं, तुम्हें अल्लाह ताला शिफा दे देगा, और अगर चाहो तो सब्र करो तुम्हें जन्नत मिलेगी। देखें, अगर तुम चाहो तो दुआ करूं अल्लाह ताला तुम्हें शिफा दे देगा, और अगर चाहो तो सब्र करो तुम्हें। उन्होंने कहा अय अल्लाह के रसूल, जन्नत को तुम्हें खतरे में नहीं डाल सकती, बुखार में रहना मैं गवारा कर लूंगी। इसीलिए बाद सहाबी ऐसे थे जिन्होंने अल्लाह के रसूल से दुआ किया था कि अय अल्लाह थोड़ा जब तक मुझे मौत ना आए मेरे ऊपर बुखार मुकम्मल तौर पर मुसल्लत रहे। फर्क यह है कि बुखार मुझे दो चीजों से ना रोक सके, बस नमाज बाजमात से और अल्लाह तआला के रास्ते में जिहाद से, उसके बाद बुखार मेरे ऊपर से रुखसत ना हो। क्यों? इसलिए कि बुखार मोमिन का जहन्नम का हिस्सा है, जो जहन्नम उसे आदाब होने वाला उसे बुखार मिल करके हासिल हो जा रहा है। इसलिए यहां बुखार में रहना गवारा है लेकिन आखिरत की आग गवारा जाहिर बात नहीं है। तो साथियों मैं कहता हूं कि हमारा और आपका ईमान क्या है, बड़ा कमजोर है। तो ये लैलतुल कद्र जो हमारे आपके ऊपर आने वाली है, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि अल्लाह तआला हमें और आपको उस लैलतुल कद्र से मुस्तफीद होने की तौफीक अता फरमाए, उस रात को इबादत करने, क़याम करने, उस रात को दुआ करने की हमें और आपको तौफीक दे। कुछ बातें और लैलतुल कद्र मुतालिक रह गई थी लेकिन वक्त नहीं है, जितना कहा गया इंशाअल्लाह अगर उसी पर गौर कर लिया गया तो वही हमारे और आपके लिए काफ़ी होगा। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक।